હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વર્ધન પોથીનો પાઠ છ ભારત પાઠ છના સ્વર્ધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ છ ભારત अ प्रश्न नंबर एक, एक वाक्य में प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक तपस्विनी बालक को क्या लालच देती है जवाब लखीशु तपस्विनी बालक को खिलौने की लालच देती है सवाल नंबर बे दुष्यंत भरत के किन गुणों को देखकर आनंदित हो रहे थे दुष्यंत भरत के निडरता प्रसन्नता मुख अग्नि के समान चमक आदि गुणों को देखकर आनंदित हो रहे थे सवाल नंबर त्राम दुष्यंत किस बात का संदेह था दुष्यंत को इस बात का संदेह था कि भरत अवश्य किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है चार भरत की सूरत किस से बहुत मिलती थी भरत की सूरत दुष्यंत से बहुत मिलती थी पाँच तपस्विनी ने बालक सर्वदमन को कौन सा खिलौना दिया तपस्विनी ने बालक सर्वदमन को मिट्टी का खिलौना दिया प्रश्न नंबर एक ब निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए एक अरे सिंह तू मो खोल मैं तेरे दांत गिनूंगा यह वाक्य बालक भरत सिंह के बच्चे से कहता है बे हे प्यारे बालक सिंह के बच्चे को छोड़ दे मैं तुम्हें खिलौना अब अवाक्य पहली तपस्विनी बालक भरत से कहती है सवाल नंबर त्रौ सत्य है उसके काम ही ऐसे साहस के है यह कुमार नहीं जान पड़ता वाक्य दुष्यंत दूसरी तपस्विनी से कहते हैं सवाल नंबर चार अरे अरे मत उठाओ इसे मत छूना पहली तपस्विनी दुष्यंत से कहती है पांच घबराओ मत जब यह नाहर से खेल रहा था तब इसके हाथ से गिर गया था सो वह पड़ा है यह वाक्य दुष्यंत पहली तपस्वीनी से कहता है प्रश्न नंबर एक क शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए एक जिसे कोई डर न हो नीडर। बे पत्तों से बनी कुटिया तो पर्णकुटी त्रण तपस्या करने वाला तो तपस्वी चार जो कभी पराजित ना हो अपराजित पांच सबका दमन करने वाला सर्वदमन समुद्र तक पृथ्वी को जीतने वाला चक्रवर्ती सात बड़े भाग्य वाला बहुभागी आठ जिसने अपनी इंद्रियों को जीता जितेंद्रिय नौ शादीशुदा स्त्री विवाहक दस मन की कामना मनोकामना प्रश्न नंबर बे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक ऋषियों ने बालक का नाम सर्वदमन क्यों रखा बालक वन के पशुओं के बच्चों के साथ नीडर होकर खेलता था उसके इसी साहसी और निर्भीक स्वभाव के कारण ऋषियों ने उसका नाम सर्वदमन रखा था वह दुष्यंत बालक के प्रति क्यों आकृष्ट हो रहे थे बालक स्वस्थ सुंदर निर्भीक तिथा हठीला था उसकी इन्हीं विशेषताओं पर मुग्ध होकर दुष्यंत उसके प्रति आकृष्ट हो रहे थे तरण, दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की कौन सी दो रीतियां बताई दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की ये दो रितियाँ बताई एक युवावस्था में महलों में रहकर पृथ्वी की रक्षा और पालन करते हैं ब वृद्धावस्था में वे तपस्वियों के आश्रम में वृक्षों के नीचे कुटी बनाकर रहते हैं चार बालक को देखकर दुष्यंत क्या सोचता है बालक को देखकर दुष्यंत सोचता है कि वह बालक अवश्य किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है इसका मुख अग्नि के समान चमक रहा है इसके हाथ में चक्रवर्तियों के लक्षण है पांच भरत एकांकी में आपको कौन सा पात्र सबसे अच्छा लगा क्यों भरत एकांकी में मुझे सर्वदमन का पात्र सबसे अच्छा लगा सर्वदमन सुंदर स्वस्थ और आकर्षक बालक है उसका मुख अग्नि के समान दमक रहा है उसका साहसी और निर्भय स्वभाव देखकर आश्चर्य होता है सिंह शावक के साथ खेलने में वह जरा भी नहीं डरता शावक की माँ सिंहनी लती का भी उसे भय नहीं है वह इतना हठी है कि तपस्विनियों के समझाने का उस पर कोई असर नहीं हो रहा उसके हाथ में चक्रवर्ती सम्राट के लक्षण है उसे खिलौनों से स्वाभाविक लगाव है प्रश्न नंबर बे ब टिप्पणी लिखिए बालक सर्वदमन की विशेषताएं तो लिखी શકાય सर्वदमन सुंदर स्वस्थ और आकर्षक बालक है उसका मुख अग्नि के समान दमक रहा है उसका साहसी और निर्भय स्वभाव देखकर आश्चर्य होता है सिंह शावक के साथ खेलने में वह जरा भी नहीं डरता शावक की माँ का भी उसे नहीं है। वह इतना जिद्दी है कि तपस्वी समझाने का उस पर कोई असर नहीं होता उसके हाथ में चक्रवर्ती सम्राट के लक्षण है उसे खिलौनों से स्वाभाविक लगाव है प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए अह एक फको आपेलो समझा आधार नीचे प्रश्नों जवाब लखवा सवाल नंबर एक नदियों की तुलना किसके साथ की गई है नदियों की तुलना मानव शरीर की धमनियों के साथ की गई है बे चहुमुखी का अर्थ क्या होता है चारों ओर का त्रन शब्दार्थ की गलत जोड़ पहचानिए तो निर्मलता मलिनता विरोधी शब्द है बाकी बधा समानार्थी है चार हमें नदियों की सुरक्षा करनी चाहिए इस विधान से सुसंगत न हो ऐसा विकल्प चुनिए तो एवो विकल्प दशे उसके पानी से हम बिजली पैदा कर सकते हैं पांच परिच्छेद का उचित शीर्षक कौन सा है नदी की उपयोगिता प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए अफकरा ने आधार नीचे प्रश्नों का जवाब लिखवाना है सवाल नंबर एक बापू की दृष्टि से क्या करना महापाप है बच्चों को पीटना बापू की दृष्टि से एक महापाप है बे बापू बच्चों के सुधार के लिए कौन सा मार्ग बताते हैं बापू बच्चों के सुधार के लिए बच्चों की गलतियों को उन्हें प्रेम स्नेह से समझा देना चाहिए ऐसा मार्ग बताते हैं तरण बापू के मत अनुसार बच्चे किसके अधिकारी है क्यों बापू के मत अनुसार बच्चे स्वर्ग के राज्य के अधिकारी है क्योंकि बच्चे निर्दोष हुआ करते हैं चार बापू बच्चों के अवगुणों के लिए किसको दोषी ठहराते हैं बापू बच्चों के अवगुणों के लिए आसपास रहने वाले व्यक्तियों को दोषी ठहराते हैं क्योंकि बच्चे जो सीखता है वो अपने आसपास के वातावरण से सीखता है पांच परिच्छेद का उचित शीर्षक दीजिए बच्चों के प्रति विचार प्रश्न नंबर पांच किसी वीर बालक का चित्र यहाँ चिपका कर उसके बारे में आठ दशमा के लिखिए हूँ अहियाँ एक चित्र चौटाड़ू गमे ते बीजा कोई व्यक्ति विषय पर लखी सको छो साहिब जादे जोरावर सिंह नौ और फतेह सिंह सात सिख धर्म के सबसे सम्मानित शहीदों में से है सम्राट औरंगजेब सत्तर के आदेश पर मुगल सैनिकों द्वारा आनंदपुर साहिब को घेर लिया गया इस घटना में गुरु गोविंद सिंह के दो पुत्रों को पकड़ लिया गया मुसलमान बनने पर उन्हें न मारने की पेशकश की गई थी इस पेशकश को उन दोनों ने ठुकरा दिया जिस कारण उन्हें मौत की सजा दी गई और जिंदा ईटों की दीवार में चुनवा दिया गया इन दोनों शहीदों ने धर्म के महान सिद्धांतों से विचलित होने के बजाय मृत्यु को प्राथमिकता दी प्रश्न नंबर छ शुद्ध वर्तनी पर गोलाकार कीजिए एक ધાર્મિક બીજું છે ચીડિયા ઘર ત્રીજું વગેરે ચોથું નિસ્વાર્થ પાંચમું આશીર્વાદ આ રીતે તમે સાચા શબ્દ પરથી વર્તુળ કરશો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ બ ઉદાહરણ કે અનુસાર સાર્થક શબ્દ લીખીએ એવં શબ્દો કે વર્ણોસે ઓર અધિક શબ્દ બનાવીએ ઉદાહરણ મુજબ શબ્દમાંથી બીજા શબ્દ બનાવવાના છે અહીં આપેલા શબ્દોમાંથી યોગ્ય શબ્દ બનશે મંત્રી बीजा शब्द बन प्रधान मंत्री मंत्र धान तीजू है तमाम शब्द बन महासागर सागर महा मगर सहारा आवा शब्द बनाई शक है बंदरगाह तीन बन से बंदर दरगाह दर राह पांचमू है कार्यकुशलता तो कुशल कार कर कुशलता लता आवा शब्द बनाई शकाय त्यारबाद प्रश्न नंबर छ सही शब्द का प्रयोग करके वक्य पूर्ण कीजिए योग्य शब्द उपयोग कर वक्य पूर्ण करने एक माने अभी मिर्च नहीं कूटी तपस्वी आश्रम में कूटी बनाकर रहते हैं अँ बब्बे शब्द आपेला है योग्य जगह योग्य शब्द मुख्य आपने खाली ज्ञाव पूर्ण करता जसू बे इसका रूप अग्नि के समान है आपका सामान उठाकर इधर रखिए तरण राम के साथ लक्ष्मण और सीता भी बन में गए सप्ताह के सात दिन होते हैं चार घोड़ा और हस्ती सवारी के काम आते हैं महात्मा गांधी की गणना विश्व की महान हस्ती में होती है प्रश्न नंबर सात उदाहरण के अनुसार शब्दों के लिंग परिवर्तन करके उन शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण अनुसार लिंग परिवर्तन करी वाक्य प्रयोग करवानो एक कवि तो कवियत्री वाक्य बना भी शिकाय आज के लोकप्रिय हिंदी कवि सुमित्रानंदन पंथ है मीराबाई कृष्ण भक्ति शाखा की प्रमुख कवियत्री है गुरु तो गुरुआईन गुरु ने प्रसन्न होकर मुझे एक मंत्र दिया गुरुआईन ने प्रसन्न होकर मुझे एक मंत्र दिया लेखिका तो लेखक लेखिका एक नवल कथा लिख रही है लेखक नवल कथा लिख रहे हैं। चार विधवा तो विदुर, वह एक विधवा है वह एक विदुर है हूँ अहियाँ जो वक्य बनावु छू वक्य बनावा जरूरी नहीं तब तमने मनगमता वक्य बना लखी सको पाँच भवदिया तो भवदीय इस संबंध में भवदिया आपको सूचना देंगी पत्र के अंत में भवदीय शब्द का प्रयोग होता है छ सम्राट तो साम्राज्ञी वे वहाँ के सम्राट है वे यहाँ की साम्राज्ञी है चार चौधराइन तो चौधरी चौधराइन पानी पी रही है चौधरी पानी पी रहा था आठ भगवान तो भगवती उसकी पुकार सुनकर भगवान तुरंत आ गए भगवती के मंदिर की शोभा बड़ी प्यारी होती है प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण ढूंढिए और उसके प्रकार लिखिए एक ओम चतुर लड़का है चतुर जे गुणवाचक विशेषण है बे श्याम बीस किलो आटा लाया बीस किलो जे परिणामवाचक विशेषण है तरण सानिया बाजार से थोड़ी चीनी लाई થોડી તો પરિણામવાચક વિશેષણ છે ચાર સાહિલ કે પાંચ દસ રૂપિયે થે દસ જે સંખ્યાવાચક વિશેષણ છે પાંચ કુછ લડકે ઉદ્યાન ખેલ રહે હે કુછ જે પરિણામવાચક વિશેષણ છે અહીં આપણા પાઠ છના સ્વાધ્યન પોથીના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થશે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આઠની તમામ સ્વાધ્યન પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠની વિવિધ વિષયની પ્લે લિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો ધોરણ આઠની હિન્દી અને પ્લેલિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ આપેલી છે થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો